कोरोना वायरस के बढ़ते खतरे को देखते हुए नई दिल्ली, राजस्थान और पंजाब जैसे शहरों में कर्फ्यू लगा दिया गया है। भारत में कोरोना वायरस से संक्रमित मरीजों की संख्या 400 के पार पहुंच गई है। भारतीय रेलवे को 31 मार्च तक बंद कर दिया गया है, जो कि इतिहास में पहली बार हुआ है। कोरोना वायरस को लेकर लोगों में दहशत का माहौल हो रहा है। हालांकि कोरोना जैसी महामारी में घबराने से काम नहीं चलेगा, बल्कि आपको सावधानी की ज्यादा जरूरत है। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे पता कर पाएंगे कि साधारण खांसी है या कोरोना। तो वीडियो काफी नॉलेजेबल होने वाली है, इसलिए वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है संजीव, आप देख रहे हैं टेक्नो एंगल। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। कोरोना वायरस एक महामारी का रूप ले चुका है। अब तक इस वायरस का कोई भी मेडिसिन नहीं खोजा जा सका है, इसलिए इस वायरस से बचे रहना ही एकमात्र उपाय है और घबराने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। आप लोगों से मिलना जुलना बंद कर दीजिए और घरों में रहना शुरू कर दीजिए। और यदि किसी प्रकार की दिक्कत हो तो कोरोना वायरस को लेकर जारी किए गए नंबर 1075 पर फोन करें। इसके अलावा आप घर बैठे भी लक्षण बताकर जान सकते हैं कि आप कोरोना वायरस से संक्रमित हैं या नहीं। आइए जानते हैं कि कैसे आप अपने मोबाइल से घर बैठे कोरोना वायरस के बारे में पता लगा सकते हैं। अपोलो अस्पताल ने कोरोना वायरस को लेकर एक वेबसाइट लॉन्च की है। वेबसाइट है covid.apollo247.com। इस वेबसाइट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे देता हूं, आप वहां से भी इस वेबसाइट को एक्सेस कर पाएंगे। इस वेबसाइट पर जाने के बाद सबसे पहले आपकी उम्र पूछी जाएगी। उम्र के बाद आपसे यह पूछा जाएगा कि आप महिला हैं या पुरुष हैं। इसके बाद आपको यह बताना होगा कि आपके शरीर का तापमान कितना है। ये सब बताने के बाद आपसे पूछा जाएगा कि खांसी, कफ, कमजोरी और गले में दर्द तो नहीं है। इन सभी सवालों के जवाब देने के बाद आपके द्वारा बताए गए लक्षणों के आधार पर आपको बताया जाएगा कि आपकी स्थिति नॉर्मल है, मीडियम है या फिर सीरियस है। साथ ही आपको डॉक्टर से सलाह लेने का भी विकल्प मिलेगा। तो इस तरह से आप लक्षण बताकर फोन से ही कोरोना के बारे में काफी हद तक जानकारी हासिल कर सकते हैं और इस भ्रम को दूर कर सकते हैं। दरअसल यह वेबसाइट लक्षणों के आधार पर बताती है कि आपको कोरोना से कितना खतरा है। तो आशा करता हूं कि आपको ये छोटी सी जानकारी पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा। मन में कोई सवाल या सुझाव हो तो नीचे कमेंट कीजिएगा और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए इसी तरह की नॉलेजेबल वीडियोस लेकर के आता रहता हूं। मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई टॉपिक के साथ। तब तक के लिए हैव अ नाइस डे, बाय बाय।